स्पीकर से आवाज़ आनी बंद हो गई है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और आप चाहते हैं आपके फ़ोन से आवाज़ आए। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने फ़ोन की जो सेटिंग होती है उसमें आ जाना है। फ़ोन की सेटिंग में आ जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च बार में सर्च कर लेना है, या फिर गाइस आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर साउंड का ऑप्शन हो रहा है, साउंड एंड वाइब्रेशन। सिंपली गाइस आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, यहाँ पर 4 ऑप्शन यहाँ पर शो हो गए हैं। तो दोस्तों आपको इन चारों ऑप्शन को यहाँ पर 100% या फिर 90% कर देना है। देन इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर वाइब्रेट फॉर कॉल, यानी कि इस ऑप्शन को आपको यहाँ से ऑफ कर देना है। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में ये ऑप्शन यहाँ से ऑन होता है तो आपके फ़ोन में कॉल की आवाज़ नहीं आएगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।